एक ऐसा पेड़ जिसे कान लगाकर सुनने से आज भी श्री कृष्ण की बांसुरी की आवाज आती है। जी हाँ दोस्तों, वृंदावन में बंशीवट नाम से प्रसिद्ध एक बरगद का पेड़ है। ये वो पेड़ है जिसके नीचे भगवान श्री कृष्ण बांसुरी बजाते थे और बांसुरी की इस मनमोहक ध्वनि को सुनकर राधा रानी और अनगिनत गोपियां इस वट के पास खींची चली जाती थीं। आज से 5000 साल पहले इसी स्थान पर श्री कृष्णा ने तरह तरह की लीलाएं की थी। इस वट का नाम बंसीवट इसलिए पड़ा क्योंकि इसकी शाखाओं पर बैठकर श्री कृष्ण बंसी बजाते थे। बंसीवट नामक इस पेड़ से आज भी कान लगाकर सुने तो ढोल, मृदंग और बांसुरी की आवाज सुनाई देती है। इसी स्थान पर सैकड़ों साधु तपस्या में लीन रहते हैं। तो गर्व से लिख दो, जय श्री कृष्ण।